फिनाइलेफ्रिन एक डीकंजेस्टेंट है। इसका मतलब है कि ये हमारे लंग्स के स्मॉल एयरवेज को में से कंजेशन को बाहर निकाल देता है। हमारे लंग्स में काफ़ी छोटे छोटे एयरवेज मौजूद होते हैं। अगर बहुत ज़्यादा कफ हो जाए तो ये एयरवेज ब्लॉक हो जाते हैं, कंजेस्टेड हो जाते हैं। इस कंजेशन को कम करने के लिए फिनाइलेफ्रिन नाम की दवा काफ़ी अच्छी तरह से एक्ट करती है। इन एयरवेज को ये डीकंजेस्ट कर देती है और फिर सांस लेने में आसानी हो जाती है, कफ कम हो जाता है। फिनाइलेफ्रिन ज़्यादातर ड्राई कॉफ में इंडिकेटेड होता है, यानी कि वैसे टाइप का कॉफ जिसमें बलगम बाहर नहीं निकल पाता। फिनाइलेफ्रिन काफ़ी आसानी से मार्केट में अवेलेबल है। अलग अलग ब्रांड नेम्स में, जैसे कि एलेक्स कॉफ सिरप, एल्कॉफ कॉफ सिरप या फिर एस्कोरिल डी कॉफ सिरप नाम के ब्रांड नेम से ये मार्केट में काफ़ी आसानी से अवेलेबल है। ये दवाई ड्राई कॉफ के लिए, यानी कि बलगम बगैर वाले कॉफ के लिए इंडिकेटेड होती है और इस टाइप के कॉफ में काफ़ी अच्छी तरह से काम करती है। अगर आपको एलेक्स कॉफ सिरप या फिर फिनाइलेफ्रिन नाम की दवाई का इंडिकेशन दिया गया है, प्रिस्क्रिप्शन दिया गया है, तो इस दवा को आपके डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही कंज्यूम करें। जितने देर तक आपके डॉक्टर आपको ये दवा लेने का सुझाव देते हैं, उतने दिनों तक ही इसे कंज्यूम करें। इससे पहले इस दवा को बंद ना करें। इस दवा को सेल्फ प्रिस्क्राइब, यानी कि डॉक्टर के गाइडेंस के अलावा अपने आप से कंज्यूम ना करें। इस दवा को आप दिन के किसी भी समय कंज्यूम कर सकते हैं, लेकिन एक बात ध्यान रखें, ये दवा कंज्यूम करते समय बहुत ज़्यादा फ्लूइड का इंटेक रखें। मोस्ट कॉमनली फिनाइलेफ्रिन की वजह से कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं हेडेक, डिजीनेस, नौशिया, वॉमिटिंग। कुछ लोगों को इस दवा की वजह से घेन, यानी कि स्लीपीनेस, ड्राउजीनेस भी महसूस होता है। अगर आपको भी ये दवा कंज्यूम करने के बाद बहुत ज़्यादा नींद महसूस हो रही है, बहुत ज़्यादा डिजीनेस, ड्राउजीनेस महसूस हो रही है, तो इस दवा को ड्राइविंग करने से पहले कंज्यूम ना करें। ये दवा कंज्यूम करने से पहले बॉटल को अच्छी तरह से शेक करें और फिर ही आपको प्रिस्क्राइब किए गए डोज के अनुसार इस दवा को कंज्यूम करें। अगर आप प्रेग्नेंट हो या ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हो तो ये दवा कंज्यूम करने से पहले अपने डॉक्टर से, गायनेकोलॉजिस्ट से एक बार ज़रूर बात करें। वैसे ही अगर आपको लिवर या किडनी की कोई बीमारी हो तो ये दवा कंज्यूम करने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर बात करें। अगर आपको एलेक्स कफ सिरप, एस्कोरिल डी कफ सिरप, टोरेक्स कफ सिरप, ऐसे किसी भी ड्राई कफ के लिए कफ सिरप का इंडिकेशन दिया गया हो, प्रिस्क्रिप्शन दिया गया हो और आपको ये दवाई परचेज करनी हो, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं और सबसे अच्छी, सबसे कॉस्ट इफेक्टिव दवा आप कौन सी खरीद सकते हैं, उस दवा की लिंक पाएं। उस लिंक पे क्लिक करते ही आप वो दवाई को काफ़ी आसानी से अपने घर पे बैठे हुए ही उस दवा को घर पे ही बैठे बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। ऐसे ही अलग अलग मेडिकल टॉपिक्स के बारे में, अलग अलग दवाइयों के बारे में अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो हमारे इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। तुरंत लाल कलर का बटन दबाएं और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।